गठबंधन का ये दो दिन में क्लियर हो जाए देखो बैठ के बात कर रहे हैं हम लोग चल रहा है उसमें चर्चा चल, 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 चल रही है वो जब अंतिम होगा तब हमें बताएंगे देखो ये चुनाव प्रक्रिया, चुनाव प्रक्रिया है चुनाव प्रक्रिया है आप सब जानते हो ये चुनाव प्रक्रिया में जो सबसे शक्तिशाली दल जो देश का है नहीं तो दुनिया का है ऐसा बोलने वाले महा महिम स्वयं विश्वगुरु का भी अभी तक महाराष्ट्र में अलायंस अभी क्लियर नहीं हुआ है तो, तो सुनो ना मैं हमारी बात कर रहा हूँ ना तो जब हमको सवाल पूछते तो उनका भी हम आपको थोड़ा ध्यान तो ध्यान आकर्षित करते आपका तो हमारा ये कहना है कि ये चुनाव प्रक्रिया है उनका हो या हमारा हो थोड़ा ये अलायंस के इसमें थोड़ा प्रॉब्लम होते ही है तो वो एक दो दिन में हम लोगों का क्लियर हो जाएगा देखो हमारी जो जगह है हम लोगों ने क्लियर की थी उसमें की हमने किया है उसके आगे हमने लोगों ने किया है नहीं तो जो जगह हमारी क्लियर हुई थी उसमें क्या है हम लोग भी तो ज़्यादा सीटों पे कर सकते थे लेकिन जब तक वो सभी सीटों पे जब तक प्रॉपर डिस्कशन नहीं होगा मुंबई में अभी डिस्कशन नहीं हुआ कई जगह पे डिस्कशन नहीं हुआ है तो जब तक ये पूरा क्लियर होगा वैसे वैसे सीटें डिक्लियर होंगी कुल कितने सीटों पर अब तक हो चुकी है उसके बारे में बताइए पास पास में सभी जगह पे हुई है वो है। आपको कहा है कि हमारी जो मित्र पक्ष है उनसे भी बात आपका आपका से हुई है सोलह तो। तो तो मैंने तो कहा तो कि देखो मैं आपको ये कह रहा हूँ एक स्पष्ट कह रहा हूँ आप उस बात को आप लोग घुमा रहे हो हमने स्पष्ट आप लोगों से कहा कि जैसे प्रकाश अम्बेडकर जी का दल है और हमारे सपा है कई दल हमारे साथ हैं उनसे भी कम्युनिस्ट है उनसे सबसे सब बात चल रही है और उसमें बैठकर ये सब क्योंकि हमें एक मजबूत गठबंधन हमारा महाविकास आघाड़ी का ये चुनाव में महाराष्ट्र में सामने जाए और 48 एट जगह सीट जो है वो सभी सीटों पे कैसा हम जीत सकते हैं उसका प्लानिंग हमने किया है कुमरे के विधायक सकते हैं पार्टी और उनको उम्मीदवारी मिल सकती है है शिंदे से ऐसी जानकारी आप लोग की बात राजू पार्वे क्या है? पर, परसों के दिन आपके साथ थे हमारे साथ थे आप कोई चैनल उसको चला रहा था और वो बता रहा था कि मैं तो इधर ही हूँ तो ये चर्चा का विषय चलते रहेगा अभी हमें कहा कि इलेक्शन की एक बार टिकटों का महायुति में भी फाइनल तो देखो कैसे कैसे पोला फूटता है उधर भी तो ये सब बातें तो अब चलते रहेगी इसमें कोई छुपा नहीं है ये सब बातें चलते रहेगी किसी को दबाव में है किसी को प्रलोभन है ये सब चलते रहेगा तो ये सब मामले स्पष्ट होगा चलो मराठी आज पवार साहेब कांग्रेस पक्षा ऐसी वती आमी आनी उद्धव ठाकरे साहबांकन संजय राउत आम्ही सगळेजणं बसलो आणि त्याच्यामध्ये आमचे जे अजून मित्रपक्ष आहेत त्यांच्यासोबतही त्या ठिकाणी बोलणं सुरू झालेली आहे आणि या याच्यामध्ये सामोपचाराने या सगळ्या जाग्यांची क्लॅरिटी होईल आणि एक मजबूत महाविकास आघाडीचं गठबंधन महाराष्ट्रात जाऊन अठ्ठेचाळीसही जागा कशा जिंकता येईल याच्यावरचं आम्ही आज चर्चा केलेली आहे प्रचाराच्या दृष्टिकोनातून सगळेजणांनी एका मंचावर कुठं कुठं प्रचाराला जायचं कुठल्या सभा करायच्या त्याच्यावरचंही एक डिस्कशन आमचं झालेलं आहे तो पण प्लॅन आम्ही बनवणं सुरू केलेला आहे <स्थारी> हे चुनाव प्रक्रिया आहे त्याच्यामध्ये निवडणुकीच्या प्रक्रियेमध्ये आखरी प्रत्येक सीट आम्हाला जिंकायची आहे त्याच्यासाठी ज्या जागा जा आम्हाला मिळतील त्या जा जागेवर जा आम्ही जिंकलो पाहिजे त्या पद्धतीचं हायकमांड निर्णय घेत आहे त्याच्यामुळे विधानसभा हा वेगळा भाग आहे आता रेवंत रेड्डी हे खासदार होते तेलंगणामध्ये राज्याचे मुख्यमंत्री झाले त्याच्यामुळे या सगळ्या गोष्टीचं या निवडणुकीच्या प्रक्रियेमध्ये कुठला अर्थ लागत नाही त्यावेळेच्या निवडणुका ज्या ज्या हो येतात त्या त्या निवडणुकीमध्ये त्या त्यावेळेची व्यवस्था निर्माण केली जाते आणि हायकमांड त्याच्यावर सगळं लक्ष ठेवून असते असं तुमच्या टीव्हीवर चर्चा आहे नाही नाही असे तुमच्या टीव्हीवर चर्चा आहे अजून त्या चर्चेचं अंतिम स्वरूप जेव्हा काँग्रेस पक्षाकडून ॲथेंटिक यादी जाहीर होईल त्यावेळेस आपल्याला कळेल मला काय मी पार्टीचा सिपाही आहे ती त्या आदेशाचं पालन करणारा मी कार्यकर्ता आहे मागच्या वेळेस नागपूरला निवडणूक लढायला सांगितली मी लढली आणि मजबूतीने लढली हे तर आपल्याला सगळ्यांनाच माहिती आहे त्याच्यामुळे जे काही पक्षाचे आदेश येतील त्याचं पालन करणं एक पक्षाचा सिपाई म्हणून माझं काम लोकसभेवर कोणी सांगितलं तुम्हाला आणि नाही काल ज्या ज्या काही आधी आपण पाहिली असेल त्यामध्ये तो आमदार पण नाही आहेत काही लोक मूळ प्रश्न आहे की ज्या ज्या ठिकाणी जे जे मेरिट आहे जे सर्वेमध्ये नावं आलेली आहेत त्याच्या आधार आम्ही घेतलेला निर्णय आहे आणि आमचा निर्णय जवळपास सगळ्यांनीच त्याला मान्य करतात जे काही नावं छंडुटी आलेली आहेत त्याच्याप्रमाणे एक दोन जागेमध्ये जा जे अजून अजूनपर्यंत मी तेच सांगतो तुम्हाला की जी चाचपणी तुमच्या चा चा, तुम चा, माध्यमातून तुम जे बाहेर आलेली आहे त्याच्यामध्ये शंभर टक्के ते बरोबर आहे असं मी मान्य करत नाही त्याच्यामध्ये काही बदलाव तुम्हाला पाहायलाच मिळेल पण त्याच्यामुळे ही जी काही चाचपणी तुमच्या माध्यमातून झालेली आहे ती आम्हाला पॉझिटिव्ह आलेली आहे

त्यांचा पूर्ण महाराष्ट्रात उद्धव सा, ठाकरे साहेबांचा दौरा चाललेला आहे योगायोगान ते सांगितले चालले असतील काही काम असेल त्यांना दिसलं तर त्याच्यामुळे स्वाभाविक आहे की ते स्वतः जातात आहेत त्याच्यासाठी जातात तो त्यांचा प्रश्न

गारे गारे तुम्हाला, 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 तुम्हाला सांगित सांग ते सांगितलं तुम्ही फिरवताय तिथल्या तिथं आम्ही तुम्हाला एकदम स्पष्ट सांगितलं आम्हाला फिरवता येत नाही आम्हाला जे सांगताय ते सरळ सांगता येतं आमचं अजून आमच्या मित्रपक्षाशी चर्चा चालू आहे थोड्याशा जागेचा बदला होईल ते तुम्हाला मगापासून इंडेक्शन देतो आहे ते तुम्हाला सांगता येतं तुम्ही येऊन जाऊन ते लढणार की नाही ते लढणार की नाही तुमचं महागाडीमध्ये एकमत आहे की नाही असे प्रश्न तुम्ही विचारताय तुम्हाला मी जे सांगितलं ही लाईन आमची बरोबर आहे आणि हे आम्ही ठरवून सगळ्या पक्षाचे लोक आम्ही हे मांडतोय आज आम्ही तुम्हाला सांगितलं की त्यांचं आमचं बोलणं झालेलं आहे म्हणजे विशेष करून आज जयंत पाटील त्यांच्यासोबत बोललेत मिसेस आंबेडकर पण बोलले आणि त्याच्यामधून आता मार्ग काढतो आम्ही आणि त्या सकाळी बसून आम्ही सगळे लोक तिथेही आम्हाला सेपरेट नाही आमचं महाविकास आघाडी म्हणूनच आम्ही सगळे लोक निर्णय घेऊ लो। त्यामुळे आजच चर्चा झाल्या त्याच्यामुळे आम्ही तुम्हाला सांगतो की एक दोन दिवस लागेल याला एक दोन दिवसामध्ये हा प्रश्न निकाल तुम्हाला तेच सांगत आहे की आता काही जागांचा अदलाबदल होऊ शकतात मित्र पक्षाच्या विचारामुळे काही बदलाव होतात ते तुम्हाला सांगत आहे तर तुम्ही तिथंच तुमचं मर्फीच्या रेकॉर्ड सारखं ते लढत त्या उत्तर काय देऊ बलिदानाचं काम नाही अठ्ठेचाळीस जागा महाविकास सकाळी लढेल कोणालाच बलिदान करायची गरज नाही आम्ही पाठी आणि उठी असं नाही करणार आहोत अठ्ठेचाळीस जागा कारण की भाजपला महाराष्ट्रातून परास करणं हाच आमच्या महाविकास सकाळीचा मुख्य प्लॅन आहे आणि त्याच पद्धतीची ही तयारी आम्ही करतो

भाजपा डरी हुई है महाराष्ट्र में गुजरात में जब चुनाव आप ले रहे हो तो एक ही फेज में ले रहे महाराष्ट्र में पांच फेज में लेने की क्या जरूरत थी उनकी सरकार है महाराष्ट्र में क्या कानून व्यवस्था बिगड़ी हुई है क्या आतंकवादी और नक्सलवादी है पूरे महाराष्ट्र में कि इनको सिक्योर उसके सिक्योरिटी के हिसाब से उनको पांच फेज में इलेक्शन लेना पड़ा गुजरात और महाराष्ट्र में इतना डिफरेंस क्या है कि तुम्हें पांच फेज में चुनाव लेने पड़ी इसका जवाब तो उनको बीजेपी को देना पड़ेगा इतना लंबा समय महाराष्ट्र में ये चुनाव की प्रक्रिया करवाना ये तो बीजेपी का डर है ये कि पांच फेज में इलेक्शन करके उनके नेताओं को ज्यादा समय कैसा मिले और कोई भी हालत में झूठ मूठ बोलकर झूठे सपने दिखाकर और जितना हमको तो कैसा है उसकी कोशिश असफल कोशिश वो लोग कर रहे हैं और उनकी हार तय है और इसलिए ये कोशिश कर रहे करने दो वो घूम रहे क्यों घूम रहे क्योंकि अब साड़ियाँ बाटी कंट्रोल के दुकान से तो साड़ियाँ भी फटी बाटी अब वो अपना जो फटापन है वो छुपाने के लिए घूम रहे इनको तो लोग अब प्रक्रिया शुरू हुई है मैदान चालू उन जब चुनाव आएगा तब तो लोग इनको बीजेपी को कैसा जवाब देना है लोगों ने डिसाइड किया है ये बलिदान का इशू नहीं है हम तुमको बार बार ये, कह रहे कि ये बलिदान का हैं ले रहा रहा छोटा हो रहा है, ये बात नहीं है। देश की संविधानिक और लोकतांत्रिक व्यवस्था का बीजेपी की वजह से खतरा पैदा हो चुका है खतरा फायदा ही नहीं खतरा ही हो गया है ऐसे समय में जिस कांग्रेस ने देश को आजादी दिलाई उस कांग्रेस ने जिस आजादी के बाद में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की अध्यक्षता में डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर जी के विचारधारा से जो संविधान इस देश में है वो संविधान ये दुनिया का सबसे लोकतांत्रिक संविधान है और इस संविधान को बचाना ये कांग्रेस का दायित्व है और कांग्रेस इसको पूरी कोशिश कर रही है और इसलिए जितने भी जो दल है जो बीजेपी के विरोध में है उनको एक साथ ला ये महाराष्ट्र से बीजेपी को सत्ता से बाहर कैसा निकालना क्योंकि महाराष्ट्र एक है कि देश का एक परिवर्तन लाने की ताकत रखता है ये छत्रपति शिवाजी महाराज की भूमि है शव अंबेडकर अम्बेडकर विचारधारा की भूमि है इसलिए तो हमने बल्हापुर में शाहू महाराज को खड़ा किया पाँ, पाँ। तो ये विचारधारा जो है ये विचारधारा इस देश की लोकतांत्रिक व्यवस्था को मजबूत बनाने का काम करती है और इसलिए हम लोगों की कोशिश है कि इसमें पूरी तरह कहीं भी भी कोई लैकुन आ रहा है ये कोशिश हम कर रहे तो इसमें बलिदान का शब्द नहीं आता ये देश तो आप आप तो तौ़ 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 हमारा इससे कोई फर्क नहीं है ये कोई वो लोग भी अगर जगह ले रहे तो उनकी जहाँ अच्छी है तो वो लेंगे ना जहाँ हम अच्छे हैं वहाँ हम लेंगे मेरिट के आधार पर डिसीजन लेंगे बीजेपी की वाले में वो एडजस्टमेंट करने के लिए तैयार है छोटे दलों को भी साथ लेकर आप लोग जहाँ पर लड़के परसेप्शन ऐसा हो रहा है की उन्हें वो अल्टीमेट गोल देख रहे चार सौ पांच साल अगर आप भी जो है बीजेपी को हराना है तो जहाँ पर आप कन्विंस नहीं है कि जहाँ पे आप लोग तो है ना दो बार चुनाव हार चुके तो जैसे सेना बार बार दावा करते है तो क्या आप बड़ा भाई होकर बड़ा दिल दिखाने के लिए कांग्रेस क्यों तैयार नहीं हो रही है जिस वजह से उनका कहना है कि सांगी की सीट दो बार हार चुके हैं भिवंटी की सीट हो चाहे या फिर दक्षिण मुंबई दक्षिण मध्य मुंबई की सीट हो उनका उनकी दलील ये कि आप लोग बड़ा दिल दिखाइए

हमारा स्पष्ट है हमारी लाइन स्पष्ट है और हमारे नेता राहुल गांधी जी ने जब पूरे देश की पदयात्रा की दस हजार किलोमीटर को उन लोगों ने जिस तरह से लोगों की भावना और जन भावनाओं को तो समझ कर जो हम लोगों ने पाँच गारंटीज विशेष करके जो महिलाओं के लिए पांच गारंटी युवाओं के लिए पांच गारंटीज किसानों के लिए पांच गारंटी कामगारों के लिए पांच गारंटी और युवाओं के लिए पांच गारंटी ऐसे पच्चीस गारंटी हमने दी है वो राहुल गांधी जी को जो लोगों ने भावना रखी उसी आधार पर जनमत को हमने आ, उनको न्याय देने के लिए उस तरह का एक विश्वास जनता के बीच में हमने डाला है अलायंस में ये सब च, सब चीज़ें चलते रहेंगी लेकिन हमारा मनसूबा और हमारा मकसद एक ही है कि देश जो बर्बादी की कतार पर बीजेपी ने खड़ा करने का काम किया है उसको धारा में लाना ये हमारी कांग्रेस की कोशिश है और इसलिए जो हमारे मीटिंग में जो डिस्कशन हुआ उसके बारे में हमने आपको बात रखी पीछे में और कोई बात करता है उसका जवाब देने के लिए मेरे पास हे आता ही परंपरा राहिलेली आहे महाराष्ट्र काही बाकी राज्याचं मी कुठल्या राज्याच नाव घेऊन राज्याला बदनामीच्या विचार नाही महाराष्ट्रात परंपरा राहिलेली आहे मैत्रीपूर्ण संबंध ठेवायची परंपरा राहिलेली आहे कोण कोणाच्या घरी गेला म्हणून त्याचा याच्यात प्रेशर मध्ये कोणी येतो असं कधी महाराष्ट्रामध्ये होत नाही आज निवडणुकीचा काळ आहे कोणी कोणाच्या घरी गेला म्हणजेच त्याचा अर्थ की त्याला सपोर्ट करायला परवा पवार साहेब गेले ऐका नाग असू चालतंय ही परंपरा आहे निवडणुकीच्या प्रक्रियेमध्ये लोक कोणाच्या कसब्याच्या निवडणुकीच्या प्रक्रियेमध्ये गिरीश बापटांकडे मी बसलो होतो आमचे मित्र आहेत होते आता नाही याचा अर्थ की चुकीचं झालं असं नाही ना ही महाराष्ट्राची परंपरा

स्वाभाविक आहे की मध्ये दोन पैसे जास्त मिळावे असं कोणी मी उद्या मंत्री झालं तर कोण पक्षाचा कोण आमदार आहे याचा थोडी विचार करणार स्वाभाविक आपल्या जिल्ह्यावर प्रेम ठेवणार म्हणून त्याला दोन कोटी रुपये दिले त्याच्या मतदारसंघाच्या विकासामध्ये ते इकडे गेले असं कसं म्हणता येईल कहीं चर्चेला कई कारण चर्चा अब बीजेपी बड़ा बना रही है इसके पहले राहुल गांधी ने एक शब्द का इस्तेमाल किया कहा कि शक्ति से लड़ना है और अब औरंगजेब का मुद्दा है तो कैसे देखते हैं आप एक चुनावी मुद्दा अब बीजेपी की तरफ से बनाया मुझे बीजेपी के पास कोई मुद्दे है राहुल गांधी जी ने शक्ति का नाम लिया शक्ति हिंदू हिंदू में शक्ति को बहुत बड़ा महत्व है लेकिन दो शक्ति है एक रावण की शक्ति है और एक भगवान श्री राम की शक्ति है तो हम भगवान श्री राम की शक्ति के साथ हैं अगर दूसरे लोगों को दूसरी शक्ति का यूज जो कर रहे हैं तो उन, उनको हम क्या बोलेंगे उनको जवाब तो वही देंगे अगर हिंदू की बात करते हो तो जहाँ महिलाओं पर अत्याचार हो रहा है मणिपुर में महिलाओं के ऊपर इज्जत टूटी जाती है उनके निवस्त्र किया जाता है उनको जलाया जाता है तो ये ये कौन से हिंदू की परंपरा है? हम पूछना चाहते हैं उनको बीजेपी को ये ये बुरी शक्ति के साथ वो लोग है वो बुरी शक्ति के विरोध में राहुल गांधी है तो फिर गलत क्या बोला है हम वो बुरी शक्ति के विरोध में है हम जो भगवान श्री राम की जो शक्ति है उसके साथ हम लोग और आप संजय राउत से पूछिए सुबह नौ बजे सुबह नौ बजे संजय राउत पूछिए किसी तरह का इसलिए पूछ रहा हूँ क्यूँकी आप लोग मैरिज और दोस्ती की बात कर रहे हैं लेकिन वहीं दूसरी तरफ शिवसेना जो है वो अंदर खाने अपने कैंडिडेट को कह चुकी है तैयारी करने के लिए हमने भी हमारे कैंडिडेट को बोल के रखा है वहाँ पे उनका भी काम शुरू है आखिरी पार्टियों को हमेशा अपने अपने एरिया में हर जिले में हर ब्लॉक में पार्टियों के वर्कर को काम देना पड़ता है सबको काम में लगाना पड़ता है सफल के उन लोगों ने भी रखा होगा इसका मतलब नहीं कि जब तक अलायंस क्लियर नहीं होगा जब तक ये सब बातें आगे नहीं जाती है जिस प्रकार से उन्होंने अमित शाह ऐसी मुलाकात की आज दोबारा से ताज जैन में एक नाथ शिंदे देवेंद्र फडणवीस और रा, राज ठाकरे की बैठक हुई आपको लगता है जिस प्रकार के मुद्दे वो उठाते आए हैं पिछले इतिहास में उनके जो रहे हैं उससे कांग्रेस पार्टी को फायदा होगा या भारतीय जनता पार्टी को नुकसान होगा आपको तो क्या लगता है नहीं हमारा एकदम मकसद हमने शुरुआत में कहा कि जब पा, पांच फेज में महाराष्ट्र में जो चुनाव लड़े तो बीजेपी डरी हुई जो कल तक इनके वीडियो लगा रहा था वो वीडियो लोगों के साथ ये लोग बैठ रहे हैं तो हमें उनके अलायंस में कोई फर्क नहीं पड़ता हमें कौन क्या अलायंस जोड़ना है उनको क्या करना है वो उनका उनका व्यक्तिगत मामला है उसके बारे में हम लोग आज बात नहीं करेंगे लेकिन जब चुनाव प्रक्रिया शुरू हो जाएगी और जब इनका अलायंस जो आएगा तो वीडियो हम भी लगाएंगे ना सा बघा मी त्यांच्या घरात काय चाललं मी ते बघायचं काम करत नाही मला कोणाच्या व्यक्तिगत याच्यात जायचं पण नाही तुम्ही ज्यांच्या पक्षात काय चाललेलं आहे गडबडीत चालले त्यांना विचारा आम्हाला काय मिळालं त्यांच्याबद्दल त्यांचा अगर सक्का मित्र बीजेपी झालेला आता त्यांना विचारा थँक्यू